अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। भाई आजकल है गर्मी का जोर और जब कोई चीज हद से ज्यादा बढ़ जाती है तो खत्म हो जाती है। तो आई फिर तब्दीली किसमें, मौसम में। अल्लाह ताला ने हम पे थोड़ा सा खाया रहम और डाला रैंडम चेंज वेदर का। जब रैंडम चेंज हो वेदर में तो फिर रैंडम सीन तो ब्रो बनते ही बनते हैं। वैसे भी प्री प्लान सीन्स तो बहुत कम ही सक्सेसफुल हो पाते हैं, मैक्सिमम रैंडम सीन ही सक्सेसफुल होते हैं। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। हमने कहा एक रैंडम सीन बनाते हैं। सारे दोस्त जमा हुए, बैठे हुए थे, मौसम बहुत चलता। अचानक ख्याल आया यार 52 थाली चलते हैं हैदरी पे दाल चावल खाने के लिए। वो बड़े फेमस हैं यार, बहुत दफा सोचा जाने का, कभी जा नहीं पाया, कभी ट्राई नहीं हो पाया। हमने कहा ओके वहाँ चलते हैं, व्लॉग भी शॉट कर लेंगे। जब वहां गए तो वहां पे सीन्स कुछ ऐसे थे। क्या सीन है, वाह क्या सीन है। फिर हमने बोला यार यहाँ आ गए हैं तो कुछ तो खा के जाएंगे, चाहे वो गोलगप्पे हो, छोले हो, चाट हो, लिमका हो, रोल हो, कुछ भी हो, आए हैं तो खा के जाएंगे। फिर वहां पे आपके भाई का एक फेवरेट है रोल, रॉक एंड रोल का चटनी रोल। मैंने कहा यार वहां चलते हैं, वहां देखते हैं क्या सीन्स है। तो वहां पे सीन्स कुछ ऐसे थे। हमने क्या ट्राई रोल। अच्छा हर दफा यार वहां पे रोल अच्छा मिलता है, लेकिन इसी दफा बेड सीन का रोल अच्छा नहीं था, एवरेज, इवन बिलो द एवरेज था यार। तो दोस्तों ने कहा भाई तूने ये खाने के लिए बुलाया। मैंने कहा यार दिल से माजरत लेकिन मैं वाकई यहाँ से खाता हूँ और वाकई अच्छा होता है। तो दोस्तों ने कहा यार चलो अब तो हो गया जो होना था, अब कुछ और ट्राई करते हैं। तो हमने कहा सामने था लिमका, हमने कहा व्हाई नॉट लिमका ट्राई करते हैं। तो आपके भाई ने बनवाया एक पीच फ्लेवर, बाकी दोस्तों ने अपनी अपनी मर्जी से बनवाया। यानी कि मुझे आड़ू पसंद है, लेकिन लिंका में आड़ू टेस्ट पसंद है, ठीक है। तो वो ट्राई किया, वो ट्राई करने के बाद पता चला यार लिंका इट्स लिटिल बिट अ बेटर, एवरेज से थोड़ा सा बेहतर था लिंका। लिमके का टेस्ट मतलब इट्स ओवरऑल वेरी गुड। अच्छा ये तो हो गया हमारा खाना। अब हमने कहा चलते हैं घर की तरफ। फिर घर की तरफ जाते हुए हुआ एक सीन, लेकिन यार वो सीन मैं आपको ऐसे नहीं बताऊंगा। उस सीन के लिए मैं करूंगा पूरा एक अलग व्लॉग। वजह ये यार वो सीन बड़ा ही कोई क्लास सीन है। तो अब तक के लिए इस व्लॉग को यहीं रखते हैं। अल्लाह हाफिज, फिर मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग के। हाँ भाई कोई शॉट बनाने वाला था तो फिलहाल रीटेक करेंगे, रीटेक करो।